हेलो दोस्तों, हमारे पास आ चुका है। और क्या आ चुका है चलिए देखते हैं। इस चीज़ का नाम है वाव। आगे देखने वाले हो आप क्या क्या रहता है इसके अंदर। चलिए देखते हैं इसके अंदर और क्या है। देखिए इसके अंदर 3 बोतल दिया गया है, साथ में कुछ प्रेम पत्र भी देता है, जैसे कि सभी को देता है। ये अक्सर कोई पढ़ता नहीं है इसके अंदर, फिर भी क्या क्या है एक बार देख लेते हैं। इसके अंदर कुछ इस तरह का चीज़ें हैं। चलिए इसको हटाते हैं। तो अभी दोस्तों इसके अंदर देखिए, इसका पैक देख लीजिए, एकदम ओरिजिनल माल है। मैंने इसको अमेज़न से मंगवाया। तो अमेज़न में इसका कीमत है 900 रुपया, 924 रुपये मुझसे लिया गया है। हो सकता है कि बाद में इसका कीमत बढ़ जाए। तो दोस्तों ये एक्चुअली किस काम का है आप इसीलिए सर्च कर रहे होंगे, इसीलिए आप इसको देख रहे होंगे। तो मैं आपको बता दूं, इसके अंदर दोस्तों अलग अलग 3 बोतल आता है। 1 2 3, ठीक है। तो 3 बोतल अलग अलग आते हैं इसके अंदर, कुछ नहीं, आप देख लीजिए। इसके बाद दोस्तों ये एक्चुअली पहले बात कर लेते हैं ये काम क्या करता है। दोस्तों इसके साथ जो तीनों बोतल दिया जाता है, ये काम करता है। आपके बाल अगर झड़ रहे हैं तो आपका बाल झड़ना बंद कर देंगे। अगर आप धीरे धीरे टकलू हो रहे हो, ऐसा नहीं है कि आप रजनीकांत जी की तरह टकलू हो चुके हो और आपका सर में बाल आ जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है इसमें। आपका बाल अगर झड़ रहा है, आप धीरे धीरे टकलू हो रहे हो, तो ये तीनों चीज़ आप खरीद सकते हो। तीनों ही तेल नहीं है, आप सोच रहे होंगे तीनों ही सिर्फ तेल है, ऑयल है, ऐसा नहीं है। तीनों ही अलग अलग चीज़ें मैं आगे आपको बताऊंगा ये क्या क्या चीज़ इसमें दिया गया है। तो सबसे पहले देखिए ये है वाव शैम्पू, इसमें लिखा हुआ है, ठीक है। और इसमें लिखा हुआ है वाव कंडीशनर, ठीक है। ये शैम्पू है, ये कंडीशनर है और ये तेल है। तो आपको समझना चाहिए इसको कैसे यूज़ करना है। इसका यूज़ जो है दोस्तों, इसको यूज़ करने के लिए आपको सबसे पहले, जैसे कि आप जानती होंगे, सबसे पहले अगर आप सुबह को नहाते हो तो सुबह को तकरीबन आप रात को ये तेल अपने सर पे लगा लीजिए। इस तेल को देखिए यहाँ पे ऑनियन ब्लैक सीड है हेयर ऑयल, ठीक है। तो इसको आप रात में लगा के सो जाइए। नहीं तो नहाने के कम से कम 1 घंटा पहले या 1-2 घंटा पहले आपको ये तेल अपने बालों में लगाना है, अपने सर में लगाना है। उसके बाद आप 1 घंटा, इसको 1-1.5 घंटा लगाने के बाद आपको जब नहाने जाओगे तो ये जो शैम्पू है यहाँ पे दिया गया है, देखिए इस शैम्पू से आपको अपना बाल को धोना पड़ेगा अच्छी तरह से। आप देख लीजिए, इस शैम्पू से आपको बाल धोना पड़ेगा, ठीक है। तो शैम्पू से बाल धोने के बाद आपको तो हल्का हल्का भीगा रहेगा। पहले अच्छी तरह से आप बाल सुखा लीजिएगा। हल्का भीगा रहने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मतलब इसको उसके बाद अपना बाल पे लगाना है। तो इससे क्या होगा, आपका बाल झड़ना बंद हो जाएगा और आपके सर में जो है एकदम बाल मजबूत हो जाएगा। कुछ लोगों का बाल ऐसा होता है कि बहुत ढीला होता है, मतलब बालों का जो जड़ है वो मजबूत नहीं है, बहुत कमज़ोर है, इसी की वजह से बाल झड़ जाता है। तो ये होता है। ऐसा मैं आपको बार बार कह रहा हूँ कि ये रजनीकांत जी की तरह अगर आपके बाल है, आपका सर है, तो ये आपके सर में काम नहीं करने वाला। आप बेकार में अपना पैसा को वेस्ट मत कीजिए, आप कोई दूसरा कुछ ट्राई कीजिए। मुझे लगता नहीं है कि कोई भी चीज़ आपके सर में काम करेगा, ऐसा कुछ नहीं होता है। तो ये आप सोच रहे हो कि सिर्फ लड़कियों के लिए है, लेकिन ज़्यादातर लड़कियां इसे यूज़ करता है, लेकिन सिर्फ लड़कियों के लिए नहीं, ये आजकल लड़के भी लगाते हैं। इसमें देखिए इसके पांच करने का ये भी दिया गया, आप पांच करके इसको निकाल सकते हो। ये एकदम सील पैक आता है मार्केट से, तो एकदम आप देख के लीजिएगा। बिना सील पैक वाला चीज़ आप बिल्कुल मत दीजिए, क्योंकि उसमें कुछ गड़बड़ हो सकता है। तो इसके अंदर मतलब बहुत ही बेहतर चीज़ है। ये देखिए यहाँ पे प्याज का, तीनों में आपको प्याज का सिंबल देखने को मिलेगा। लेकिन दोस्तों अगर आप चाहते हो कि आप सिर्फ ये ऑयल ख़रीदोगे या सिर्फ कंडीशनर ख़रीदोगे या सिर्फ शैम्पू ख़रीदोगे, ऐसा मत खरीदिए। तो आप ख़रीदना है तो तीनों ही खरीदिए। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अगर आप अलग अलग ख़रीदना चाहते हो तो अलग अलग चीज़ों का मैंने डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दिया। आप डिस्क्रिप्शन चेक करो, आपको तीनों का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। लेकिन अगर आप देखिए, जैसे कि अगर ये खरीदते हो, ये खरीदते हो, ये खरीदते हो, तो इसमें आपका अलग अलग खरीदने से आपको तकरीबन 1100-1200 रुपया आ जाएगा। अगर आप तीनों को एक साथ खरीदोगे तो आपको ये चीज़ 900
1000 रुपये के अंदर मिल जाएगा। और तीनों अलग अलग खरीदोगे तो 1200-1300 रुपये भी आ सकता है। ये समय के अनुसार दाम बढ़ता है, दाम कम होता है, ठीक है। तो आप सोच समझ के लीजिए कि आपको तीनों लेना है या एक लेना है। मेरे ख्याल से आप तीनों एक साथ ही ले लीजिए, अलग अलग मत लीजिए। तो आशा करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों फिलहाल वीडियो में इतना। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, अपने दोस्तों के वीडियो को जरूर शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू सो मच।